हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला से रिवायत है, कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी भी किसी खाने में से ऐब नहीं निकाला था। पसंद आता तो खा लेते, अच्छा ना लगता तो छोड़ देते। जाबिर रज़ी अल्लाह ताला से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने अहले खाना से सालन मांगा तो उन्होंने कहा कि या रसूलुल्लाह, सिरका के सिवा कुछ नहीं है घर में। आपने वही मंगवा लिया। आप खाते जाते और फरमाते जाते, भाई सिरका बहुत अच्छा सालन है। जाबिर बिन अब्दुल्लाह रज़ी अल्लाह ताला से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक हंडिया लाई गई। उसमें मुख्तलिफ किस्म की सब्जियां थीं। आपने उनकी बू महसूस की। आपने पूछा तो बताया गया कि इसमें फलां फलां सब्जी है। आपने फरमाया ये फलां सहाबी को पेश कर दी जाए। जब आपने देखा कि वो भी ये सालन खाना नापसंद कर रहे हैं तो आपने फरमाया फिर ये तुम खा लो, मैं उससे बातें करता हूँ जिससे तुम बातें नहीं करते। सुभान अल्लाह। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ एक दफ़ा इसको ज़रूर शेयर करके जाइएगा। जज़ाकल्लाह खैर।